तो दोस्तों रेस स्टार्ट हो गया। ये देखिए अभी हम बूस्ट लिए हैं। वो देखो बूस्ट लेने की वजह से गड़बड़ हो गया। तो फिर से हम स्टार्ट करते हैं। अभी हम 8वें नंबर पे हैं। ये देखते हैं हम कौन से नंबर पे आते हैं। तो दोस्तों देखिए ये स्पीड बांध दिया, ये फ्लाईओवर पे चल दिया। अभी हम 7वें नंबर पे आ गए हैं, एक को पीछे छोड़ दिया। तो दोस्तों देखिए 7 नंबर से 7वें नंबर पे अभी भी हैं। हम देखते हैं कौन सा। ये देखिए हम 6ठे नंबर पे आ गए। ये देखिए आगे इसके अंदर बहुत ही डिफिकल्ट होता है इसके अंदर गाड़ी चलाना। तो दोस्तों देखिए ये फिनिशिंग के पास आते आते हैं 7वें नंबर पे एंड हो गया। ओ तो दोस्तों हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए ऐसे मज़ेदार वीडियो देखने के लिए। थैंक यू।